जॉय किचन सेट कॉम्बिनेशन को ओपन। तो चले, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इसको ओपन करने के लिए और जल्दी से ओपन करते हैं। आज हम इसको खोल आ जाओ, चलो इसको अनबॉक्स करते। बैठो, एक मिनट अब इसको ओपन करते हैं। शीट हटाते हैं। तो अब इसको यूं करते हैं, सीधी सीधी खींच। ha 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 ha